A warm welcome to all of you. ଆଜି ମୁଁ ଆସିଛି ଗୋଟେ ନ୍ୟୁ ଟପିକ୍ର ସହିତ ଯାହାର ନେମ୍ ହେଉଛି dual nature of radiations and matters. So, in this topic, we will discuss about dual nature of radiations विषୟରେ डिस्कशन କରିବା and photoelectric effect विषୟରେ and Hertz and Lennard's observations कौन पाइथिले observations से विषय डिस्कशन करिबा आइंस्टाइन्स फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन और आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट जहां हमें कहि परछु इक्वेशंस कोटे देइथिले मोस्ट इंपोर्टेंट एंड पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट और पार्टिकल नेचर विषय हमें डिस्कस करिबा एंड आफ्टर दैट सेकेंडली हमें देखिबा वेव नेचर ऑफ पार्टिकल्स देखिबा पार्टिकल और मैटर और वेव नेचर देखिबा डी ब्रोगली इक्वेशंस देखिबा एंड देन एट द लास्ट डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट देखिबा सो इस टॉपिक को हमें क्लियर अप हेबाक चेष्टा करिबा जहां सब डाउट्स रही छै कैलकुलेशंस भी करिबा ओके क्लियर जेते सब डाउट्स रही छै पिला मान को से सब डाउट्स को मु एठारे ट्राई करूची क्लियर अप करिया पई सो देरी न करी चलदो स्टार्ट करिबा जदि हमें कहिबा रेडिएशंस को और लाइट तार डुअल नेचर कहिले हम तार दुईटा नेचर्स रहउची जेमति कि तार वेव नेचर रोची एंड पार्टिकल नेचर रोची रेडिएशन लाइट रो वेव नेचर रोची आउ पार्टिकल नेचर रोची ठीक वेव नेचर रोची एंड पार्टिकल नेचर रोची वेव नेचर विषय त हमें भल भाबरे जानि छु एंड पार्टिकल नेचर विषय हमें एते नॉलेज जानि ना ठीक तो जहां भी वेव नेचर यदि हमें लाइट और रेडिएशंस को यदि हमें वेव बोली के भाबिबा तो हमें इंटरफेरेंस क्लैरिफाई करि परिबा इंटरफेरेंस रा हमें काढी परिबा इंटरफेरेंस लाइट रा डिफ्रैक्शन काढी परिबा पोलराइजेशन काढी परिबा वेयर एज हमें यदि लाइट को एज ए पार्टिकल बोली भाबिबा रेडिएशन को एज ए पार्टिकल बोली भाबिबा तबे हमें फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट को काढी परिबा एंड कॉम्पटन इफेक्ट को सैटिस्फाई करि परिबा अदरवाइज this photoelectric effect will not happen if we think that light as a wave light को यदि हमें wave बोली कि भाबिबा तबे हम photoelectric effect को केबे भी सॉल्व करि परिबा नै और तार केबे भी एटा पॉसिबल नै कि हमें तार आंसर किछि करि परिबा ठीक तई जिंस टिके माइंड रे रखि जेपर लाइट रो वेव नेचर एंड पार्टिकल नेचर्स रही छी सेही भली मेटर्स रो मध्य बोथ पार्टिकल नेचर एंड वेव नेचर रही छी पार्टिकल मैटर वस्तु रो हम पार्टिकल नेचर सामे जेसी वस्तु को हम पार्टिकल नेचर रही छै बोली हम जानि छु बट वेव नेचर विषय हम जानि ना तो वेव नेचर विषय हम ए क्लास रे डुअल नेचर ऑफ रेडिएशंस एंड मैटर्स रे ए विषय क्लियर अप हेबा कि परि भाव रे गोटे एक्सपेरिमेंट अछि डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट जो करा हला से वेव नेचर मैटर वेव नेचर नै हमें काढी परिबा ठीक अछि तो किसी जदि हिस्ट्री ऊपर जदि आम बेसिस रे किसी जानिबा हिस्ट्री एक्चुअली कौन थिला लाइट रो प्रॉपर्टी ऊपर तो से विषय जदि जानिबा तो आमे किछि बोली पाई परिबा ए किछि न्यूटन जते थिले सर आइजैक न्यूटन फर्स्ट सी तांकर गोटे थ्योरी प्रतिस्थापन करथिले थ्योरी प्रेजेंट करथिले व्हिच इज न्यूटन्स कर्पस्कुलर थ्योरी बोली आमे बेस्ट जानि छु ताको ठीक से सही थ्योरी अनुसार सिंपली को आइछि लाइट कंसिस्ट ऑफ फास्ट मूविंग tiny solid particles fast moving tiny solid particles called corpuscles so तो छोटो छोटो tiny particles solids tiny particles रही छी light consist of fast moving tiny solid particles okay light consist करछे alright so light could be assumed to be due to the kinetic energy of these particles ए जो particles छोटो छोटो particles होची light जो बाहर light हेई पारे ए ताकर काइनेटिक एनर्जी कहारो ए जो पार्टिकल्स मानकर काइनेटिक एनर्जी बोली कि से न्यूटन का हिसाब रे जो ताकर कर्पस्कुलर थ्योरी देथिले से एक्चुअली से हिसाब रे एटा स्टेटमेंट दिया जाय ऑलराइट जदी ता परे न्यूटन्स का परे बहुत 100 वर्ष पाखा पाखी गला परे ठीक अछि लाइट एबे एज ए पार्टिकल भाव रे फर्स्ट कोन होला लाइट को एबे पार्टिकल हिसाब रे डिसाइड करा गला ऑलराइट एबे कीप इन योर माइंड लाइट को फर्स्ट पार्टिकल हिसाब रे लोक माने भाबुथिले ठीक देन आसिले हमर हाइजेन आसिकी हाइजेन वेव थ्योरी गोटे देले जोटरे कि ताकर कहबा अनुसार लाइट इज ए वेव मोशन और लाइट इज ए वेव मोशन बोली कि से कहिथिले एबे से वेव लाइट रो वेव नेचर अछि बोली तापरे लोक माने कहिले ठीक सेम लाइक दैट एबे देखिबा तापरे आसिले हमर
प्लांक मैक्स प्लांक कौन कहले तांकर गोटे थ्योरी देले जहाँ को कहला प्लांक्स क्वांटम थ्योरी इन प्लांक्स क्वांटम थ्योरी सी भी हमर हाइजेन को बड़ी से कहले लाइट इज अ फॉर्म ऑफ वाइब्रेशनल एनर्जी मींस लाइट इज अ फॉर्म ऑफ वेव लाइट को वेव बोली से कहले ठीक सो तांको सब सेम कहले बट किछि ए जिंसटा जो ए पॉइंट टाको से डिफरेंट कहथिले हाइजेन कठार कोन कहथिले सोर्स ऑफ लाइट डज नॉट सेंड वेव्स कंटीन्यूअसली जो सोर्स कौन करुची लाइट वेव्स टाको कंटीन्यूअसली सेंड करू नाही ओके पैकेट्स और क्वांटम ऑफ एनर्जी पैकेट्स कहि परिया और क्वांटम कहि पैकेट्स ऑफ एनर्जी वे आर एमिटेड फ्रॉम द सोर्स पैकेट ही की सोर्स पठा होची ठीक माने एमिट होची सोर्स रु each packet which contains energy h nu is called a photon each packets को हमें गोटे फोटोन बोली की कहि पाले जेमति की एनर्जी ऑफ फोटोन E is equal to h nu where h is Planck constant of value 6.626 into 10 to the power minus 34 joule second हमें कहि पाइबे कि the photon जहाँ को हमें पैकेट ऑफ वेव्स बोली कहूँ बहुत सारा माने वेव्स रो गोटे पैकेट्स को हमें फोटोन बोली कहूँ ठीक ना ओके द फोटोन कंटेन्ड ए फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी हमें जानी पारछु कि से फोटोन फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी कंटेन करूची एंड व्हेन इट वाज इंसिडेंट ऑन ए टारगेट जेते टारगेट रे इंसिडेंट होची गोटे सपोज गोटे सॉलिड ऊपर जे इंसिडेंट होची कोन होची इट ट्रांसफर्ड होल ऑफ द एनर्जी ये कौन करछि ता एनर्जी को जिते एनर्जी रहउची तारो सब एनर्जी को ट्रांसफर कर दोची जहाँ ऊपर से टारगेट होची ओके इंस्टेंटली संगे संग क्रिएटिंग द इंपैक्ट ऑन द सॉलिड पार्टिकल रो इंपैक्ट से ता ऊपर पकोची जेमति कि इंपैक्ट पकोची सॉलिड पार्टिकल रो केमति सपोज गोटे बॉल अछि आ गोटे बॉल ता ऊपर पकेले ए बॉल टा जाई के ताको मारी के ए बॉल टा आकु पळेबो आ ए बॉल टा एपटे धीरे धीरे हली जीवो हाना नाही बुझी पाछो तो बॉल एटा गोटे अछि बॉल एटा गोटे बॉल अछि ए बॉल टा को फोपाडा गला ए बॉल ऊपर तो ए बॉल आकु जीवो ना नाही हाना नाही तो सेही जिंसटा कहला इंपैक्ट ऑफ द सॉलिड पार्टिकल जेमति इंपैक्ट पडुची ए बळे सॉलिड ना बॉल टा सॉलिड रे जेमति इंपैक्ट पडुची सेम लाइक दैट द फोटोन भी जते बळे गोटे टारगेट रे बम्बार्ड हेबो तो टारगेट रे बाजीबो जाई की तो सेही बळी से कोन करबो तार जेति की एनर्जी जाको इंपैक्ट कर दबो आ गोटे जहा ऊपर से बम्बार्ड हेबो ऑलराइट आई ओके आ गोटे जिंस हमें जानी पारलो एठी ठीक तो आ गोटे जिंस एबे जेमति की तमे जानिलो energy of photon is equal to h nu ठीक कौन से केस रे अच्छा h हला प्लैंक्स कांस्टेंट एंड v और जो न्यू टा कहूछ न्यू इज योर फ्रीक्वेंसी ठीक को जगह रे h f भी लिखुछ हमें h न्यू और h f लिखुछ आ गोटे h c by lambda भी लिखुछ lambda is wavelength, c is the light, speed of light, and h Planck constant. ठीक तो चलो ये देखिबा हमरो इलेक्ट्रॉन एमिशंस किपरि होची इलेक्ट्रॉन्स किपरि बाहर छु गोटे सर मेटल सरफेस रु से विषय डिस्कशन करबा ठीक तो ये देखिबा in a metal atoms outermost electrons are loosely bound to the nucleus atoms जो रोची मेटल रा सरफेस ये सपोज धरिनिया मेटल रा सरफेस जदी रहला एटी कौन रहिले ए इलेक्ट्रॉन गुडा लूजली बाउंड रहउची न्यूक्लियस सहित एटम्स रो न्यूक्लियस सहित लूजली बाउंडेड रहउची तो व्हेन दे ऑब्जर्व सफिशिएंट एनर्जी जते बेले से सफिशिएंट एनर्जी ऑब्जर्व करंती कौन कर फ्रॉम एन एक्सटर्नल सोर्स बाहर के जे एक्सटर्नल सोर्स रो यदि सफिशिएंट एनर्जी करंती गेट करंती पांती दे मे कम आउट ऑफ द मेटल सरफेस रो बाहर को पळे आसी पारंती ठीक ओके ठीक अच्छे तो यही इलेक्ट्रॉन एमिशंस इलेक्ट्रॉन जो एमिट होता माने बाहर को बाहर से भाई मेथड्स तो केते सारा अछि जेमति कि थर्मोनिक एमिशंस हला फील्ड एमिशन हला सेकेंडरी एमिशन हला फोटो इलेक्ट्रिक एमिशंस हला ठीक तो आ गुटे जिंस ठीक एटा जिंस क्लियर हो जाओ तो ओके जस्ट वन मिनट देखो जिंसटा देखो बुझो सपोज ये मेटल अटे ठीक मेटल सरफेस ये ऊपर लेयर टा तार सरफेस ठीक ना गोटे डबार तार ऊपर लेयर टा गोटे सरफेस और एबे एठी एटम्स गुडा पूरा
लाटिस फॉर्मेशन करके रही जमती आम केमिस्ट्री पढ़ीचु एगुड़ा लाटिस फॉर्मेशन करके रही एंड दे आर अट्रैक्टेड टू ईच अदर जमती आम एटम्स चैप्टर भी पढ़ीचु ठीक तो एटम्स एटम भितर केमती इंटरैक्शंस रोची इलेक्ट्रॉन्स रो केमती इंटरैक्शन रोची अलग न्यूक्लियस सहित ठीक तो ये भी कौन है ऊपर जो लेयर जो रहिले सरफेस रे मेटल रो सरफेस रे जो इलेक्ट्रॉन्स रहिले तो ता निज न्यूक्लियस सहित ता निज न्यूक्लियस सहित से इंटरैक्शंस करूची न्यूक्लियस सहित टुवर्ड्स न्यूक्लियस से अट्रैक्ट होची ठीक अछि ता साइड वाला सहित होची माने जदि ये हला सरफेस रा जदि हला इलेक्ट्रॉन सपोज इलेक्ट्रॉन धरनिया तार न्यूक्लियस चारिपटे घुरुची इलेक्ट्रॉन ठीक अछि तो ये कौन है तो साइड वाला न्यूक्लियस सहित अट्रैक्टेड होची एपट साइड वाला न्यूक्लियस सहित अट्रैक्टेड होची एंड डाउनवर्ड्स न्यूक्लियस सहित भी अट्रैक्टेड होची एंड एपट जिते सारा न्यूक्लियस रहला समस्त सहित एटम सहित इंटरैक्शंस करूची बट ये ऊपर साइड पटे तो कहीं ना ये ऊपर साइड पटे कहीं ना तो ये जो इलेक्ट्रॉन रहा जो खाली रही जाऊँ सरफेस रे तो गोटे साइड पटो ताको एक्चुअली गोटे बेसी तार लूजली बाउंड रही जाऊँ गोटे साइड पटो टिके हल्का हो गला इन केस ऑफ जदि सेंटर देखिबो सेंटर रे जते गोटे एटम अच्छी एटम भितर न्यूक्लियस अच्छी तो ठीक अच्छे दे आर पैक्ड क्लोजली पैक्ड जो रोचंत तो एटम्स रो चारिपटे एटम रे जो इलेक्ट्रॉन घुरुची ठीक इलेक्ट्रॉन टा रही जिते तो चारि सब डायरेक्शंस रो इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्शन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रही न्यूक्लियस डिफरेंट एटम्स ठीक तो बहुत सारा इंटरैक्शंस रही सेंटर तो से हली ही पारो नहीं डिड यू गेट इट जेतेबेले कि आमे जेतेबेले कहलु इन केस ऑफ सरफेस रे तो गोटे साइड पूरा ताको फांका रहउची फ्री रही जाउची तो से लूजली बाउंड रहउची से कोन रहउची लूजली बाउंड रहउची डिड यू गेट ठीक एबे देखिबा गोटे पर गोटे थर्मोनिक एमिशन रे कोन होय सुइटेबल हीटिंग जदि दिया जाउची गोटे मेटल को ठीक अछि सफिशिएंट थर्मल एनर्जी से इलेक्ट्रॉन गेन करी पकोची आउ से इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाउची ठीक फॉर एग्जांपल्स सपोज ये होची गोटे मेटल ठीक अछि एडी इलेक्ट्रॉन गुडा अछंती सपोज एडी हीटिंग दियाला हीट ताको दियाला कोन होची ये एनर्जी से पाइला सफिशिएंट एनर्जी पाइला रो से इलेक्ट्रॉन गुडा जंप आउट हो गले बाहर को पड़ेले ठीक यही जो इलेक्ट्रॉन्स गुड़ा कहूँ थर्मियंस बोली कहला थर्मियंस इलेक्ट्रॉन्स गुड़ा कौन कहला थर्मियंस बोली कहला ठीक हाँ एटा मेटल सरफेस रू ठीक कोड बाहरला मेटल सरफेस रू ओके मेटल सरफेस रू इजेक्ट हला इलेक्ट्रॉन गुड़ा फ्री इलेक्ट्रॉन एनर्जी पाई के बाहर को पड़ेले आ ताको हमें कहलु थर्मियन बोली कहलु ठीक नेक्स्ट जो देखिबा आ गोटे मेथड कोन रहला हमर एमिशन इलेक्ट्रॉन एमिशन रो फील्ड एमिशन का हुआ जीवा बाय अप्लाइंग ए वेरी स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड टू ए मेटल इलेक्ट्रॉन कैन बी पुल्ड आउट टू द ऑफ द मेटल्स मेटल रो इलेक्ट्रॉन गुडा बाहर पड़िबे सपोज हमें एबे गोटे मेटल दिया गला जो डाइलेक्ट्रिक मेटल सपोज ए इलेक्ट्रॉन तार अछि भितरे ठीक अछि एबे कोन गला ताको एबे स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड दिया गला स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड दिया गला सपोज ये प्लस प्लस है माइनस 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 इलेक्ट्रिक फील्ड दिया गला तो इलेक्ट्रॉन एनर्जी इलेक्ट्रिक फील्ड पटे फ्लो होची ठीक एबे कोन हैला जतेबे इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड दिया गला ता थोरे कोन होची ये डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन हे गला कोन हैला डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन थ्रू रो एठू इलेक्ट्रॉन गुडा जंप आउट करके बाहर को एनर्जी गेन करके बाहर को पळे आसिले ठीक हैला ताको हमें कहूछु फील्ड एमिशन बोली कहूछु ठीक सेकेंडरी एमिशन रे कोन कहला फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स ऑन collision with metal atoms eject electrons by transferring kinetic energy जेमति कि kinetic energy कोन कहला इलेक्ट्रॉन्स फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स हसिले आउ मेटल रो सरफेस रे जाई बाडे हेले आ सेठी जो इलेक्ट्रॉन थिला ताको कोन कले तार एनर्जी को तार काइनेटिक एनर्जी को ट्रांसफर कर देले जहा फल रे कि जो मेटल रो इलेक्ट्रॉन थिला सी एनर्जी गेन करी पकेला आ सी एनर्जी गेन करके बाहर को इजेक्ट हे गला सिंपल तो सहीटा को हमें कहूँ सही जो इलेक्ट्रॉन एमिशन है कहूँ हमें सेकेंडरी एमिशंस कहूँ ठीक एंड एट द लास्ट फोटो इलेक्ट्रिक एमिशंस मोस्ट इंपोर्टेंट के लिए भलसे ध्यान देखिए सुनो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन व्हेन लाइट ऑफ सुइटेबल फ्रीक्वेंसी illuminate a metal surface electrons are emitted from the metal surface okay once again जिते बड़े light suitable frequency रो light ठीक
इल्युमिनेट हेबो स्ट्राइक करिवो मेटल सरफेस ऊपर तो कौन हेबो इलेक्ट्रॉन्स आर इलेक्ट्रॉन्स एमिटेड हेबे फ्रॉम द मेटल सरफेस बुझिया पई हेले आमे किछि एई भली भाबरे बुझि परिबा सपोज एटा हला गोटे मेटल सरफेस एटी इलेक्ट्रॉन्स गुड़ा अछंती ठीक एबे कौन हेबो जेते बेले लाइट एठी सुइटेबल फ्रीक्वेंसी रा जदि लाइट आसुची हैला तो कौन हबो एबे इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी एक्वायर करिके एबे ये बाहर को जंप करला इलेक्ट्रॉन बाहर को जंप करि पकुची बाहर को एमिटेड हे गला एई जो प्रोसेस को हम कहू फोटो इलेक्ट्रिक एमिशंस कहू बुझिला और जो इलेक्ट्रॉन जो बाहर को बाहरले ताको हम कहू फोटो इलेक्ट्रॉन्स बोले कि कहू जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर को बाहरले फोटो मीन्स लाइट कीप इन योर माइंड फोटो माने लाइट ठीक ओके एबे आ गोटे टर्म विषय जानिबा वर्क फंक्शन का कहा जाए से विषय टिके जानिबा तो फर्स्ट स्क्रीनशॉट मार दिया अच्छा मझिरे मु स्क्रीनशॉट एक्चुअली मु जेतरे जगह छाडुची टिके स्क्रीनशॉट मारी जाउतो ठीक अछि स्क्रीनशॉट मारी गले लास्ट रे जेतरे नोट बनेया पे सुविधा हबो अदरवाइज पॉज करी नोट बनेले तो मन टिके फर्स्ट बुझिया पे कंटीन्यूअस फ्लो रे बुझिया पे टिके असुविधा हेई पारे ना कहारे पाई केमती किछि समस्त पाई डिफरेंट वेरी करछि बट दिस इज द बेस्ट वे टू टेक अ स्क्रीनशॉट व्हाइल टीचिंग ओके और व्हाइल स्टडी एक कथा तो वर्क फंक्शन देखिए चलो ओके द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड बाय एन इलेक्ट्रॉन टू एस्केप फ्रॉम द मेटल सरफेस इज कॉल्ड वर्क फंक्शन ऑफ दैट मेटल कौन करो क्या कहला मिनिमम एनर्जी दरकार कि इलेक्ट्रॉन जो मेटल सरफेस रे जो इलेक्ट्रॉन अछि ताको किछि मिनिमम एनर्जी दरकार एस्केप हेवा पाई कोटू से मेटल सरफेस रु एस्केप हेवा पाई केते मिनिमम एनर्जी दरकार सेही एनर्जी टे कहूछु सेटा को हमें कहूछु वर्क फंक्शन बोली कि हमें कहूछु कोन कहला द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड बाय एन इलेक्ट्रॉन टू एस्केप फ्रॉम द मेटल सरफेस इज कॉल्ड वर्क फंक्शन सेही पर्टिकुलर मेटल ताको हमें डिनोट करि परिबा और फाइनोट केते जगह देखा छी फाइनोट बोली कि डिनोट कराई छी केते जगह खाली फाइ ओके आ को जगह रे डब्ल्यू भी लिखाई छी तो ए विषय टिके ध्यान रखिबो ठीक अछि डोंट बी कंफ्यूज अबाउट दैट अच्छा आ एटा को एंड इज मेजर्ड इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे को मेजर करा जाए ठीक आ 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इक्वल टू केते 1.602 * 10⁻19 जूल कीप इट इन योर माइंड ओके okay तो देखिबा the work function depends on the properties of the metal and the nature of the surface रा नेचर की परी आ से मेटल रा प्रॉपर्टी की परी सेही हिसाब रे नै कि वर्क फंक्शन समस्त अंक पाई डिफरेंट रहउची कहा पाई एनर्जी कम दरकार पडुची कहा पाई कम मिनिमम एनर्जी जो रिक्वायर्ड होउची जो सर हमें कहलु ना वर्क फंक्शन जो मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड टू escape the electron from the metal surface कहलु ना सही जिनसटा को एठे एक्चुअली दरकार डिफरेंट मेटल्स पाई डिफरेंट रहउची वर्क फंक्शन ठीक अछि त वर्क फंक्शन वेरी करूची मेटल रो प्रॉपर्टी ऊपर एंड तारा सरफेस रो नेचर ऊपर भी डिफरेंट करूची थैंक यू फॉर लिसनिंग एति की पेशेंसफुली तते देखिलो ता पे बहुत बहुत धन्यवाद आ आजिकार वीडियो रे बस एति की थिला जहा फंडामेंटल्स थिला ऊपर जिनस एति की थिला हमर डुअल नेचर ऑफ रेडिएशंस एंड मैटर्स विषय रे जहा बस रेडिएशन विषय रे मैटर तो एबे जाय पहुंची ना ठीक त एबे नेक्स्ट क्लास रे हमें देखिबा एक्चुअली प्रॉपर्टीज ऑफ फोटोन के कोड आसिला कि परि और तार प्रॉपर्टीज देखिबा टेक इंटेंसिटी रिलेट्स करिबा ता बहुत सारा जिंस देखियो ता परे हमें आपको जीवा देखियो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऊपर जीवा डिस्कशन करेगा सो आज का वीडियो रे बस एतिकी ठीक नेक्स्ट वीडियो पे वेट करो थैंक यू